ये कौशिला देवी को जो है 3 साल से दिक्कत थी, साइटिका, बैक पेन, सर्वाइकल की भी दिक्कत थी और इनको L4-5 एस्पिरिन में भी दिक्कत थी। तो हमारे पास आपने ट्रीटमेंट लिया, आप क्या सोच रहा है, कैसा लग रहा है? अभी अच्छा लगता है। आप बताइए थोड़ा सा, ये आप सही बोल पाएंगे। आपने इनको ट्रीटमेंट दिलवाया, आपने क्या कैसा है, क्या किया? बता रहा है कि ठीक है। सही। हाँ, क्योंकि आप लोग और भी कुछ और रात बाद में या जितने दिन ट्रीटमेंट चल रहा है तो कैसा लग रहा है? मैं ठीक बता रहा हूँ। जो लोग आपकी वीडियो देख रहे हैं उन्हें क्या बताएंगे, उधर बताइए। ये ठीक आपको कुछ जो देख रहा है, मतलब आपको भी तो कोई देख रहा होगा, हाँ, तो उनको क्या बताएंगे? बोला कि नहीं ठीक हो रहा है। ठीक बोला, तो ठीक है, चलिए चलिए दिखाओ, चलो बैठ के दिखाओ, बैठ के आगे झुक दिखाइए। कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है?